हमारे चैनल में आपका स्वागत है। क्या आप रात में अपने साथी को जगाए रखने वाले खर्राटों से थक चुके हैं? खैर, आप भाग्यशाली है, क्योंकि आज हम आपको अच्छी नींद को और खर्राटों से मुक्त करने में मदद करने के लिए शीर्ष उपचार साझा कर रहे हैं। उपाय नंबर 1, अपनी तरफ से सोना है और आपकी जीभ और नरम तालू को पीछे गिरने और आपको वायुमार्ग को अवरुद्ध करने से रोकने में मदद करता है, जो खर्राटों का कारण बन सकता है। नंबर 2 उपाय, ह्यूमिडिफायर का उपयोग करें। जो हवा शुष्क हवा आपके गले और नाक के मार्ग को परेशान कर सकती है, जिससे खर्राटे और भी बदतर हो सकते हैं। ह्यूमिडिफायर हवा को नम रखने और खर्राटों को कम करने में मदद कर सकता है। तीसरा उपाय, खर्राटों को कम करने वाले